लो भैया अब इस वीडियो को भी देख लो यार, पेट दुखने लगेगा। यहाँ लेटाओ यहाँ। ये है बीड़ी का कमाल। अरे यार तुम इधर आ। अरे यार काफी साल से पीता हूँ दबा के, उसी का असर है। अरे मेरा मरीज है भाई, तुम क्या कर रहे हो यार? यार ये कहाँ से आई गई खस्सी कमेंट कर देना भाई। अरे भाई मेरी पेशेंट है भाई, क्यों नहीं समझ रहे यार? माफ कर दी। बैठो बैठो तो बताइए। यार पकड़ पकड़ के फंसा दे। एकदम से धुएं का असर, धुएं का। पूरा यार ये